الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک ہم سب کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی حمد و ثنا ہر قسم کی تعریف ہر طرح کی بڑائی بزرگی اور ہم سب کی ہر ایک عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے جس کی بندگی ہماری اور آپ کی خوش نصیبی ہے اور جس کی معصیت اور نافرمانی ہماری اور آپ کی اپنی بدبختی ہے جس کی عبادت میں میری اور آپ کی دنیا اور آخرت کی کامیابی اور کامرانی ہے اور جس کی نافرمانی میں میری اور آپ کی دنیا اور آخرت دونوں جگہ کا خسارہ اور نقصان ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا شر سے آگاہ کرنے والا اس سے روکنے والا اس کے نقصانات سے آگاہ کروانے والا بنا کر بھیجا جنہوں نے امت کے سامنے خیر و شر کی تمیز رکھی اچھے اور برے کا فرق سمجھایا جنہوں نے نیکیوں کے کرنے کی ترغیب دلائی گناہوں سے بچنے کا ہمارے اور آپ کے اندر جذبہ پیدا کرنے کی کوشش کی جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی ہر بات کو بڑی وضاحت کے ساتھ ہمارے اور آپ تک پہنچایا
ताकि हम और आप नेकी को पहचानें, नेकी की राह में आगे बढ़ें और बुराइयों को पहचानें और बुराइयों से अपने आप को दूर रख सकें। हाज़रीन जुमा, हम और आप ये बात जानते हैं कि हमारी और आपकी ईमानी जिंदगी का सफर नेकी और बुराई के दरमियान इंतखाब का सफर है। अल्लाह ने फरमाया वहदैनाहुन्नजदैन, हमने इंसान को दोनों के दोनों रास्ते बताए। अल्लाह ताला ने फरमाया फअल्हमहा फुजूरहा वतक्वाहा, कि हमने इंसान के दिल के अंदर तकवा और फिस्को फुजूर दोनों ही किस्म की बातें हमने रख छोड़ी हैं। एक मुसलमान की हैसियत से पूरी ना सही लेकिन अक्सर नेकियों की पहचान हमें हासिल है, और पूरे गुनाहों से ना सही लेकिन अक्सर और नुमाया जो नुकसानात जो गुनाह हम और आप करते हैं उनसे हम और आप आगाह हैं। इस्लाम ने हम और आपको यही सिखलाया बतलाया है कि जिंदगी मेरी और आपकी ये इम्तिहान है। इस इम्तिहान में मुझको और आपको करना क्या है, नेकी को पहचाने, नेकी को अपनाएं, नेकियों में कसरत आए, ज्यादा से ज्यादा नेकी करें और नेकियां करते करते ही इस दुनिया से रुखसत हो जाए। बुराई को पहचाने, बुराई से अपने आप को बचाए और अगर गुनाह हो जाए तो तौबा व इस्तिगफार करके उनको मिटाकर खत्म करने की कोशिश करें, और बुराइयों के खिलाफ इसी जंग इसी लड़ाई में हमारी और आपकी जिंदगी गुजरती चली जाए यहां तक कि अल्लाह ताला हमें बुला ले, मौत हम और आपको आ जाए। वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, कि तुम्हें हरगिज मौत ना आए मगर इस हालत में कि तुम मुस्लिम हो, फरमा बरदार हो। यही नेकी और बुराई के सफर में नेकी में सबकत करने वाले, बुराई से पीछे रहने वाले, अल्लाह की फरमा बरदारी करने वाले बनकर इस दुनिया से रुखसत हो जाओ, यही मेरी और आपकी जिंदगी का मकसद है। इसलिए कि कुरान मजीद ने बहुत साफ लफ्जों में मुझको और आपको यह बताया है कि आखिरकार अल्लाह ताला के पास बुनियादी फैसला कुफर ईमान की बुनियाद पर होगा, बुनियादी फैसला तौहीद और शिर्क की बुनियाद पर होगा, और इस बुनियादी फैसले के बाद मेरी और आपकी जो नेकियां और बुराइयां होंगी यही मेरे और आपके हक में फैसला करेंगी कि हम जहन्नम से पूरी तरह बचाकर जन्नत में भेजे जाएंगे या फिर ये कि हम और आपको जहन्नम में जलना पड़ेगा और फिर जन्नत में जाना पड़ेगा, या फिर ये कि जन्नत में जाएंगे तो निचले दर्जों के मुस्तहिक होंगे या अल्लाह ताला के पास आला से आला ऊंचे से ऊंचे दर्जे को हम पाएंगे। ये फैसला असल में यही नेकी और बुराई का ये जो मामला है इसी पर उसका दारोमदार है। अल्लाह ने फरमाया फमन सकुलत मवाजीनुहु फौलाइका हुमुल मुफ्लिहून, अल्लाह ने फरमाया कि जिनकी तराजू वजनी हो, नेकियां इतनी हो कि भारी पड़ जाए तो यही लोग असल में कामयाब होने वाले हैं। फहुवा फी ईशतिर रादिया, ऐसा ही इंसान रजामंदी वाली जिंदगी वहां जिएगा। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने यह बात मुकर्रर बताई कि असल में नेकियों का वजन हमारे गुनाहों पर भारी होना चाहिए, और उसके मुकाबले में अल्लाह ताला ने यह भी फरमाया वमन खफ्फत मवाज़ीनु, जिनके तराजू हल्के हो जाएं, नेकियां भारी ना होकर हल्की हो जाएं, तो अल्लाह ने एक मुकाम पे फरमाया फउम्मुहु हाविया, ऐसे इंसान का ठिकाना जहन्नम है, और दूसरी जगह फरमाया कि ऐसे ही लोग असर में खसारा उठाने वालों में से हैं। तो कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने मुझको और आपको यह सिखाया और बतलाया है कि देखो तुम्हारी जिंदगी का यह सफर असल में नेकी और बुराई के दरमियान मुकाबले का सफर है। तुम्हारा इम्तिहान है कि तुम नेकी की तरफ बढ़ते हो कि बुराई की तरफ बढ़ते हो। तुम्हारी यह आजमाइश है कि नेकी और बुराई के दरमियान जो फर्क तुम्हें अल्लाह ने फितरत में भी रखा है, अल्लाह ने नबियों की तालीमात के जरिए भी तुम्हें बताया है, कुरान की तालीमात में, अहादीस की तालीमात में, नबी की सुन्नत और सीरत में जो तुम्हें खैर और शर का फर्क बतलाया गया है, इस फर्क को याद रखकर तुम जिंदगी गुजारते हो कि नहीं। असल में यही मेरा और आपका इम्तिहान हो रहा है, इसी इम्तिहान में हम और आप जी रहे हैं। तो इस सूरत में हमें और आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहली बात तो यही कि नेकी और बुराई के फर्क को अगर पहचानते हैं तो यह फर्क मेरी और आपकी अमली जिंदगी में नजर आना चाहिए। जो चीज हमारी समझ में है, जो चीज हमारे इल्म में है, वही चीज हमारे अमल में
झलकनी चाहिए, नजर आनी चाहिए कि आदमी हमारी जिंदगी को देखकर कहे कि इस आदमी को नेकी और बुराई का फर्क मालूम है। हमारा और आपका अमल बताए कि हम और आप नेकी और बुराई के फर्क के साथ जी रहे हैं। हमारे लिए सारे मुआमलात एक जैसे नहीं, हर मामले में अल्लाह की फरमाबरदारी और नाफरमानी का पहलू हमें नजर आता है, हर मामले में जन्नत और जहन्नम का फर्क हमें नजर आता है, हर मामले में हराम और हलाल का फर्क हमें नजर आता है, हर मामले में हम और आप नेकी और बुराई को पहचानते हैं। ये हमारे इल्म हमारी समझ में तो है, लेकिन इसे हमारे और आपके अमल में झलकना चाहिए, नजर आना चाहिए। यही असल में मेरी और आपकी जिंदगी का इम्तिहान है। भाइयों, सबसे पहली बात जो आज याद दहानी के तौर पे कहना चाहता हूं वो यही कि हम अपने मामूलाती जिंदगी में सुबह शाम की अपनी मसरूफियात में हमारे और आपके घर के अंदर बाजार में या कहीं भी हम रहें, हम इस फर्क को, इस बुनियादी बात को याद रखकर जीने का सलीका पैदा करें। हाजिने गिरामी, इस बुनियादी मसले को वाजह करने के बाद आज जो दूसरा अहम मसला आपको मैं बताना चाहता हूं वो बड़ा ही अहम मसला है। कुरान सुन्नत में हम और आपको एक बड़ी अहम बात नेकी और बुराई के सिलसिले में, नेकी और गुनाह की बात के सिलसिले में अल्लाह ताला ने बयान फरमाई है, इस बात को हमें समझना चाहिए। और वो बात क्या है, अल्लामा इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने इस मसले को वाज़ह करते हुए कहा है कि देखो, बसा औकात ऐसा होता है कि एक बंदा नेकी करने के बाद उसी नेकी की वजह से जहन्नम में जा सकता है। आपके लिए बात ताज्जुब खेज होगी, नेकियां तो जन्नत का रास्ता है। अल्लाह के नबी ने खुद फरमाया ना, अलैकुम बिस्सिद्क फइन्ना सिद्क यहदी इलल बिर व इन्नल बिर यहदी इलल जन्ना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम सच्चाई को लाजिम पकड़े रहो, इसलिए कि सच्चाई नेकी तक लेकर जाती है, व इन्नल बिर यहदी इलल जन्ना, और नेकी तुम्हें जन्नत की तरफ लेकर जाती है। लेकिन अल्लामा इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने कुरान मजीद की बाज़ आयात की रोशनी में यह मसला जिक्र किया कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बाज़ लोगों की नेकियां उन्हें जन्नत के बजाय जहन्नम की तरफ ले जाने का सबब बन सकती हैं। और वहीं गुनाह के बारे में तो कुरान ने वाज़े तौर पर बयान फरमाया कि गुनाह एक बोझ है, गुनाह एक बोझ है। आदमी तौबा के जरिए माफ कर ले, अल्लाह की मग़फ़िरत मिल जाए तो ठीक, वरना गुना अपनी कीमत वसूल करता है, जहन्नम में जलना पड़ेगा। इब्न कय्यिम ने लिखा है कि बसा औकात ऐसा भी हो सकता है कि एक आदमी का गुनाह उसे जन्नत की तरफ लेकर चला जाए। भाइयों, आज असल में इसी नेकी और गुनाह के सिलसिले में इस बुनियादी मसले को वाजे करना चाहता हूं। यह बात असल है कि नेकी का ताल्लुक जन्नत से है, बुराई का ताल्लुक जहन्नम से है। लेकिन भाइयों, कुरान और सुन्नत में अल्लाह ताला ने एक मसला यह भी बयान किया है कि बसा औकात नेकी करने के बाद जो इंसान का तर्ज अमल है, नेकी करने के बाद जो इंसान का जो मिजाज है, उसकी सोच है, उसका जो अंदाज है, इस नेकी को नेकी के बजाय गुनाह के रास्ते या फिर अल्लाह ताला की नाफरमानी, अल्लाह ताला की नाशुक्री के रास्ते की तरफ ले जा सकता है। और वहीं गुनाह के बाद गुनाह पर शर्मिंदगी बंदे को अल्लाह ताला का मुकर्रब बना सकती है। सुभान अल्लाह, आज हमारी और आपकी अमली जिंदगी में ये दो सबक बड़े अहम है जिन्हें हमें याद रखना चाहिए। वो ये कि मेरी और आपकी नेकी कहीं मुझको और आपको सरकश न बना दे। नेकी के बाद मेरी और आपकी तबीयत में आजिजी होनी चाहिए, इनकिसारी होनी चाहिए। नेकी के बाद नेकी का गुरूर दिमाग पे नहीं चढ़ना चाहिए, नेकी का एहसास इस कदर शदीद नहीं होना चाहिए कि हम अपने आप को बहुत कुछ समझने लगें, फिर अपने आप को कुछ समझने के बाद दूसरों के मुकाबले में अपनी बर्तरी जाहिर करने से ना चुकें, अपनी दीनदारी का ढंडोरा पीटने से ना चुकें। और अल्लाह हिफाजत फरमाए, अगर ये मामला काबू में ना रहे, अगर आदमी अपने आप पे कंट्रोल ना रखे, कहीं ना कहीं शैतान ऐसे भी इंसान को बहकाता है, इंसान ये समझने लगता है कि मैंने नेकी करके गोया नऊज़ु बिल्लाह अल्लाह ताला पर कोई एहसान किया है, मैंने दीन की खिदमत करके दीन पर कोई एहसान किया है, मैंने कोई नेकी की है तो मैं बहुत बड़ा तीर मैंने मार लिया। इस्लाम मुझको और आपको सिखाता है कि देखो, नेकी करने के बाद तुम्हारी तबीयत में आजिजी आनी चाहिए, उस नेकी को लेकर गुरूर नहीं पैदा होना चाहिए। तुम अपने नफ्स को फूलने ना दो, इतना ना फूल जाओ कि तुम्हें अपनी नेकी से ज्यादा नेकी का गुरूर तुम्हें शिकार कर ले।
और अगर ऐसा हुआ ना तो क्या होगा, वो नेकी नेकी थी, नेकी कभी आदमी को जहन्नम में लेकर नहीं जाती, लेकिन इस नेकी के बाद आने वाले एहसासात, ख्यालात, नेकी के बाद पैदा होने वाले ये जज्बात, अगर इन पे तुमने काबू नहीं रखा तो नेकी पे ये गुरूर, नेकी पे तुम्हारा ये इतराना, नेकी पे तुम्हारा तबक तकबर, ये तुम्हें ऐसे बर्बाद करेगा कि जिस नेकी से जन्नत कमा सकते थे वही नेकी जहन्नम ले जाने का सबब बन जाए, जहन्नम का सबब बन जाएगी। भाइयों, आज आप बताओ, हमारी और आपकी जिंदगी में कई मरतबा ऐसा होता है कि हमने कोई इबादत और बंदगी की, एक दर्जा होता है खुशी का, इत्मीनान का, शुक्रगुजारी का कि अल्लाह ताला ने इबादत का मौका दिया, खिदमत का मौका दिया, किसी के काम आ गए, किसी को कुछ रुपया दे दिया, किसी को कुछ अच्छी बात बता दी, कुछ कर दिया, खुशी होती है कि नेकी के बाद खुशी मिलना एक इंसान की तबीयत है, फितरत है और यह अच्छी बात है। हमें नेकी पे खुशी हो, नेकी पे हमें इत्मीनान महसूस हो, नेकी पे हमारे और आपकी जिंदगी के अंदर एक किस्म की चुस्ती नशात महसूस हो, ये अच्छी बात है। लेकिन यही जज्बा जब आगे बढ़कर दिमाग पे सवार हो जाए, जो बात दिल को खुशी देने से ज्यादा दिमाग में नशा चढ़ा दे, आदमी को अपने नेक होने का गुरूर और एहसास होने लगे, तो फिर यूं समझिए कि यही तबाही है, यही बर्बादी है। और जिस आदमी के दिमाग पर नेकी का गुरूर चढ़ जाए ना, तो फिर वो बंदों पर भी अपने आप को अपनी बरतरी जतलाने से नहीं चूकता, और अल्लाह हिफाजत फरमाए, गैर शूरी तौर पर अपने आप को दीन पर एहसान करने वाला या फिर अल्लाह तबारक व तआला के सामने एहसान जतलाने वाला बन जाता है। आपको पता है अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह मुद्दसिर की इब्तदाई आयतें उतारी। सूरह मुद्दसिर की इब्तदाई आयतें कौन सी हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहली वही भेजी गई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर वापस आ गए, चादर ओढ़ कर लेट गए। उस वक्त अल्लाह ताला ने एक वक्फे के बाद आयत उतारी तो कहा, या अय्युहल मुद्दसिर, ए चादर ओढ़ कर लेटने वाले, कुम, खड़े हो जा, फअंदिर, लोगों को डरा। अल्लाह ताला ने जो आयतें उतारी इनमें एक आयत यह भी थी, अल्लाह ने फरमाया, वला तमनुन तस्तकफिर, वला तमनुन तस्तकफिर। इस आयत की तफसीर में मुफस्सिरीन ने चार अलग अलग बातें जिक्र की, उनमें से एक मफहूम बाज मुफस्सिरीन ने यह नकल किया है कि अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ऐ मोहम्मद खड़े हो जाइए, ऐ मोहम्मद खड़े हो जाइए, अल्लाह की इबादत कीजिए, बुत परस्ती वगैरह से बचिए और बचाइए लोगों को, लोगों तक ये पैगाम पहुंचाइए। लेकिन याद रखिए, ये सब कुछ करते हुए ये जज्बा कहीं पैदा ना हो कि मैं अल्लाह के लिए बहुत कुछ कर रहा हूं। सुभान अल्लाह। वला तमनुन तस्तकफिर, आपकी जिंदगी में कभी ये ख्याल ना आने पाए कि आप बहुत कुछ कर रहे हैं अल्लाह ताला के लिए। मेरे भाइयों, इस जुमले को अगर हमारी और आपकी जिंदगी में देखें तो हम और आप में से बहुत सारे लोग इस किस्म के धोखे में मुब्तला नजर आते हैं। देखो, हमारी और आपकी जिंदगी में क्या होता है, एक आदमी नमाज पढ़ता है, बड़ा नमाजी आदमी है, जिंदगी में परेशानियां आती हैं तो परेशानियों पे परेशान होता है। इस्लाम कहता है आपका परेशान होना, अल्लाह की तरफ लौटना, ये अच्छी बात है। लेकिन बसा औकात इंसान का दिमाग उल्टी चाल चलता है, इंसान ये कहता है मैं इतनी इबादतें अल्लाह ताला के लिए करता हूं, फिर मुसीबतें मुझे पर क्यों आती हैं, मैं अल्लाह ताला की इतनी इबादत करता हूं, इतना अल्लाह के सामने मांगता हूं, फिर भी मुझी पर मुसीबतें क्यों आती हैं। क्या तुम ये समझते हो कि तुम्हारी इबादतों से तुम अल्लाह पर कोई एहसान कर रहे हो कि जिसके बदले में तुम्हें अल्लाह ताला की तरफ से कोई तकलीफ नहीं आनी चाहिए। तुम अपनी सारी बंदगियों के बावजूद, अपनी जिंदगी की सारी रियासतों के बावजूद, अपनी जिंदगी की सारी मेहनतों के बावजूद अल्लाह तबारक व तआला पर जर्रा बराबर अपना हक नहीं जतला सकते। अहले सुन्नत का ये अकीदा, अहले सुन्नत वल जमात का, सलफ सालिहीन का ये अकीदा है, बंदा अब दुनिया का सबसे मुत्तकी इंसान भी हो जाए, इससे अल्लाह तबारक व तआला को कुछ मिलता नहीं है। जो करते हो अपने लिए करते हो, मन अमिला सालिहन फली नफ्सी, जो नेक अमल करता है तो वह अपने लिए करता है, तुम अल्लाह ताला के लिए कुछ नहीं कर रहे हो। इसलिए कभी यह एहसास मत आने देना कि तुम नेक हो रहे हो तो किसी और के लिए कर रहे हो, तुम्हारी नेकी तुम्हें मिलेगी, तुम अपने मतलब के लिए कर रहे हो। सुभान अल्लाह। बाद अल इल्म ने लिखा है कि अगर इंसान की सारे आमाल, एक ज़ईफ रिवायत है, अगर रिवायत साबित होती तो बड़ा अहम मामला होता, रिवायत ज़ईफ है लेकिन
قرآن کی دیگر آیتوں سے مسئلہ دیگر احادیث سے مسئلہ سمجھ میں آتا ہے کہ ایک انسان ساری زندگی کی عبادتیں اپنی لے کر آئے تو جو زندگی اللہ نے دے دی ہے نا، جو زندگی میں انعامات اللہ نے دے دیے ہیں نا، یہ جو دیکھنے والی آنکھیں، سننے والے کان، بولنے والی زبان، یہ چلنے والے پیر، کرنے والے کام، کرنے والے ہاتھ، یہ زندگی کی نعمتیں، اتنی نعمتیں ہیں کہ زندگی میں ان کا احسان ہی نہیں چکا پاؤ گے، اس کے بجائے اللہ پر کچھ طلب کرنے، اللہ پر کچھ احسان جتلانے کے لیے تمہارے پاس بچا کیا ہے؟ میرے بھائیوں، قرآن مجید مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتا ہے، ولا تمنن تستکثر، نیکی کر کے اپنے آپ کو بہت کچھ کرنے والا نہ سمجھاؤ، نہ جتلاؤ اللہ تعالیٰ کے سامنے کہ تم نیکی کر رہے ہو، اور اگر ایسا ہوا نہ تو کیا ہوگا؟ وہی راستہ جو ابن قیم نے بتایا کہ انسان اپنے اس غرور اور اپنی اس اکڑ اور اپنے اس احساس برتری میں ایسا ڈوبتا ہے کہ جس نیکی کے ذریعے جنت کمانی تھی اس کے بدلے میں جہنم کما لیتا ہے۔ سبحان اللہ، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات کئی مقامات پہ بیان فرمائی۔ کچھ بدو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اسلام قبول کی، اسلام قبول کرنے کے بعد اللہ کے نبی کے پاس آ کر کچھ جملے انہوں نے ایسے کہے جس سے پتا چلتا تھا جیسے وہ اسلام لا کر مسلمانوں کی طاقت میں اضافہ کر رہے ہیں، مسلمانوں کی تعداد میں اضافہ کر رہے ہیں، ایسے لگا جیسے وہ اسلام لا کر اسلام اور مسلمانوں پہ احسان کر رہے ہیں۔ اللہ نے فرمایا یمنون علیک ان اسلموا، یہ لوگ آپ پہ احسان جتلا رہے ہیں کہ یہ اسلام لائے، قل لا تمنوا علی اسلامکم، اے اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے تمہارے اسلام لانے کا فائدہ تمہیں ملنے والا ہے، اپنے اسلام کا احسان مجھ پر نہ جتلاؤ، بل اللہ یمن علیکم ان ھداکم للایمان، احسان تو اللہ تعالیٰ کا ہے کہ اللہ نے تمہیں ایمان کی توفیق دی۔ بھائیو، نیکی کرتے ہو تو نیکی کے بعد احسان جتلانے کے بجائے اللہ تعالیٰ پر یہ سوچو کہ یہ نیکی بھی ملی تو اللہ کی توفیق سے ملی، اگر اللہ نے توفیق نہیں دی ہوتی تو ہمارے بس کی بات نہ ہوتی کہ ہم اور آپ سیدھے راستے پہ آ جاتے۔ اسی لیے اللہ نے کہا روز قیامت جنتی جب جنت کی طرف جائیں گے تو یہی کہیں گے الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، تمام تعریفیں اس اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جس نے ہمیں اس کی توفیق بخشی، اگر اس نے ہدایت نہ دی ہوتی تو ہمارے بس کی بات نہ تھی کہ ہم ہدایت یافتہ ہو جاتے۔ اس لیے نیکی پہ شکر گزار بنو اور نیکی کے بعد عاجزی پیدا کرو، نیکی کے بعد اپنے نفس میں عاجزی پیدا کرو، احسان جتلانے والا مزاج نیکی کے بعد نہ بندوں پر، نہ بندوں کے رب پر، نہ دین پر، نہ دینداروں پر، تمہاری نیکی تمہارے لیے ہے، تمہاری نیکی کا فائدہ تمہیں ملنے والا ہے، اس لیے نیک ہوتے ہو تو اپنے لیے ہوتے ہو، کسی اور پہ احسان نہیں کرتے ہو۔ یہ سبق ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے اور کبھی نیکی کا غرور میرے اور آپ کے دماغ پہ نہیں چڑھنا چاہیے۔ سبحان اللہ، ایسے ہی مزاج کے حاملین کچھ لوگوں کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا، اے ایمان والو، صدقہ و خیرات کرتے ہو، لوگوں کو دیتے ہو تو اپنا احسان دینے کے بعد جتلا کر اپنی زبان سے اس کا تذکرہ کر کے اپنے عمل کو ضائع مت کرو، اپنے صدقات و خیرات کو ضائع مت کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ نیکی کے بعد تمہارا یہ جتلانا، تمہارا یہ بتلانا، تمہارا لوگوں کے سامنے اس کو اچھالنا، اس کا تذکرہ کرنا اور یوں دکھانا جیسے تم بہت بڑے محسن ہو لوگوں کے سامنے، اس سے تمہارا صدقہ برباد ہو جائے گا۔ اور یہ وہی بات ہے جو علامہ ابن قیم نے کہی کہ بسا اوقات بعض نیکیاں لوگوں کو جہنم کی طرف لے کر جاتی ہیں۔ میرے بھائیو، ایسے گھاٹے کا سودا ہمیں نہیں کرنا چاہیے۔ کیوں؟ دیکھو، یقین مانو، صحابہ کی زندگیاں دیکھ کر ہم اپنی زندگی دیکھتے ہیں، ہمارا عمل بہت تھوڑا ہے، بہت معمولی سا عمل ہم اور آپ کرتے ہیں، کہاں عمل سے بھرپور ان کی زندگی اور کہاں عمل سے بہت حد تک خالی میری اور آپ کی زندگی۔ اور دوسری طرف عمل بھی ہمارے بڑے کھوٹے عمل ہیں، بڑے کھوٹے عمل ہیں ہمارے اور آپ کے۔ آپ یقین مانیں، اللہ تعالیٰ کما حق ہوا اگر طلب کرنے پہ آ جائے، فاتقوا اللہ ما استطعتم کے بجائے اتقوا اللہ حق تقاتہ کے اصول پہ اگر اللہ تعالیٰ پرکھنے لگے تو کیا ہوگا؟ میرے اور آپ کے عمل کس درجے میں جائیں وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ لیکن جو کچھ کرتے ہو، جو کچھ ہم اور آپ کرتے ہیں، بہت تھوڑا سا تو کرتے ہیں، کم از کم اس کی حفاظت کر لینا،
कम से कम उसका तहफ्फुज करने की फिक्र करें ना। ये इतनी बड़ी भी नेकी नहीं, हम दुनिया के बड़े मुत्तकी भी हो गए, अपने असलाब को देखो, समझ में आएगा हम अभी बहुत कुछ नहीं कर पाए हैं, इसलिए हम इतने भी नेक नहीं हो गए कि इसका नशा मेरे और आपके दिमाग पे चढ़ जाए, नेकी का गुरूर हमारे सर पे आ जाए। ऐसा भी अल्लाह तबारक व तआला ने हम और आपको इतना भी अच्छा हम और आप नहीं बन पाए अल्लाह की तौफीक से, अभी हम उतने माला माल नहीं हुए। इसलिए भाइयों ख्याल रखो कि जो थोड़ी सी नेकियां मेरी और आपकी जिंदगी में हैं वो इस गुरूर के नजर न चढ़ जाए, ऐसा ना हो कि ये उसी के हवाले हो के बर्बाद हो जाए और नतीजा ये हो कि जिस नेकी के बदले मुझको और आपको जन्नत की तरफ बढ़ना चाहिए था हम जहन्नम की तरफ ना बढ़ जाए। भाइयों ये पहला सबक है जो नेकी के सिलसिले में है। और दूसरी बात अल्लामा इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने बयान की वो बड़ी अहम है भाइयों, कहा वो ये कि बसा औकात ऐसा भी होता है कि बाज गुनाह इंसान को जन्नत की तरफ लेकर चले जाते हैं। वो कैसे? कहा वो इस तरह के गुनाह हो जाता है। इस्लाम ये नहीं कहता कि आपको गुनाह करके जन्नत की तरफ जाना चाहिए, कोई ये ना समझे, कोई ये ना समझे कि गुनाह करके भी आदमी जन्नत में जा सकते हैं इसलिए गुनाह भी करना चाहिए आदमी को, नहीं, आदमी को गुनाहों से बचना चाहिए, गुनाहों से परहेज करना चाहिए। लेकिन जो बात इब्ने कय्यिम ने बयान की वो क्या है? वो बात ये है कि देखो गुना इंसान है हो जाएंगे, कुल्लू बनी आदम खत्ता, आदम की औलाद में सबसे गलती होती है, सब गुनेगार हैं, कोई बड़ा गुनेगार, कोई उसके मुकाबले में छोटा और कोई उसके मुकाबले में छोटा, लेकिन गुनेगार तो हम सभी हैं। का गुना जो हो जाते हैं अब इस गुनाह को भी तुम अपनी जन्नत का रास्ता बना सकते हो, इस गुनाह के जरिए भी तुम्हारी जन्नत का रास्ता खुल सकता है। वो कैसे? कहा वो इस तरह के गुनाह के बाद गुनाह पे शर्मिंदगी, गुनाह पे नदामत, गुनाह पे एहसास के मैं नाफरमानी कर बैठा और अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना, मुआफी तलब करना, इस्तगफार करना, खलवतों में रोना, अल्लाह ताला के पास अपना दामन फैलाकर गिड़गिड़ाना। आदमी इतना गिड़गिड़ाए कि वो गुनाह मुआफ हो जाए, हमारे और आपका इस्तगफार मुझको आपको जन्नत तक लेकर चला जाए। सुभान अल्लाह, ये कितनी बड़ी हिकमत की बात है, ये कितनी बड़ी समझदारी की बात है कि एक आदमी से गुनाह हो जाए, गुनाह होने के बाद वो आदमी अपने गुनाह पर ऐसी शर्मिंदगी का इजहार करे, ऐसे अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाए, इतना इस्तिग़फ़ार करे, इतना रोए कि यही गुनाह न सिर्फ ये कि मुआफ हो, उसे जन्नत की तरफ ले जाने वाला बन जाए। ये कितनी बड़ी नेकी होगी, कितना बड़ा मौका होगा जो अल्लाह ताला ने मुझको और आपको अता फरमाया। भाइयों आज मुझको और आपको यह सबक भी सीखना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही नसीहत फरमाई, कहा वातबी सय्यत अलहसनत तमहुहा, बुराई हो जाती है तो बुराई के फौरी बाद नेकी करने की कोशिश करो जो उसको मिटा दे। और यह भी सीख लाया गुनाह हो जाने के बाद ऐसी तौबा, ऐसा इस्तगफार करो कि अल्लाह तबारक व तआला के पास तुम्हारा गुनाह छोटा हो जाए, तुम्हारा इस्तगफार बड़ा हो जाए और वह गुनाह तुम्हें इतना अल्लाह के से जोड़ दे, अल्लाह की तरफ इस कदर खींच कर ले आए कि तुम अल्लाह ताला के होकर रह जाओ। आपने देखा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में, आपके जमाने में ऐसे कई वाकियात पेश आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक हजरत माइज रजी अल्लाह तआला अन्हु आए, जिना जैसा अजीम जुर्म सरजद हो गया, जिना जैसा गुनाह कबीरा उनसे हो गया। वो आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, बार बार अपने आप को पेश किया, यहां तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो शरई सजा है वो सजा उनको दे दी, उनको पत्थरों से मार के रजम करके खत्म कर दिया गया, वो उनकी सजा थी। सुभान अल्लाह, उनके खून के कुछ छींटे बाद सहाबा के जिस्म तक आ गए, उन्होंने इसको नापसंद किया, कहा कि एक गंदा आदमी, गुनहगार किस्म का आदमी, इसका खून। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला तो आपने क्या कहा पता है? आपने फरमाया कि इस बंदे ने ऐसी तौबा की है कि अगर एक उम्मत के भी गुनाहों की मुआफी के लिए पेश की जाए तो उनके गुनाहों के लिए काफी हो जाएगी। हजरत माइज रदियल्लाहु तआला, आज हम ये कहते हैं कि हमें उनसे मोहब्बत है, क्यों है? हालांकि वो गुनहगार थे, वजह क्या है? वो इब्तिदा में गुनहगार थे, बहुत बड़ा गुनाह सरजद हुआ, कोई मामूली गुनाह नहीं है, लेकिन नबी की गवाही के मुताबिक ये वही बंदा है जिसने अपने गुनाह को अपनी जन्नत का रास्ता बना लिया, अपने गुनाह को अपनी जन्नत का रास्ता बना लिया। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि माइज ने ऐसी तौबा की है कि इस तौबा को अगर एक उम्मत पर तकसीम कर दिया जाए पूरी उस उम्मत के गुनाहों के लिए कफारा बनने के लिए, यानी एक जमात के गुनाहों का कफारा बनने के लिए काफी। ऐसा ही इसी बात गामिदी या औरत से भी यही गुना, इसी से ऐसा ही गुना एक दूसरे वाकये में पेश आया।
उस औरत ने भी आकर अपने गुनाह का इकरार कर लिया, अल्लाह के नबी ने उनको भी संसार करवा दिया। वाकई की तफसील में गए बगैर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खातून के बारे में भी कहा, लकद ताबत तौबा, इस खातून ने ऐसी तौबा की है कि अगर यह तौबा मदीने के 70 लोगों में तकसीम कर दी जाए, उन 70 लोगों के गुनाहों के लिए काफी हो जाएगी। भाइयों, गुनाह मेरी और आपकी जिंदगी में भी हैं। सवाल यह है कि क्या हमने अपने गुनाहों पे नदामत, शर्मिंदगी, इस्तिग़फ़ार, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाकर इनको हमने अल्लाह ताला से ताल्लुक जोड़ने का सबब बनाया, अपनी जन्नत का रास्ता बनाया कि नहीं बनाया? यही सबक है जो हम और आपको याद रखना चाहिए। कितनी अहम बात है जो अल्लाह ताला ने यहां बयान फरमाई। देखो कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने बुराई के सिलसिले में एक ज़ाबिता और भी बयान फरमाया। अल्लाह ताला ने फरमाया कि बसा औकात, अल्लाह ने यह भी बयान फरमाया कि ऐसा भी हो सकता है कि आदमी अपने गुनाह के बाद ऐसा तर्ज अमल इख्तियार करे कि उस तर्ज अमल के बदले उसका गुनाह नेकी में बदल दिया जाए, उसका गुनाह नेकी में बदल दिया जाए। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون, तीन गुनाहों का तज़किरा किया। अल्लाह ने कहा मोमिन वो हैं जो गैर अल्लाह को अल्लाह के साथ नहीं पुकारते, शिर्क नहीं करते। दूसरी बात कहा ना हक किसी का कत्ल नहीं करते, और तीसरी बात कही कि वो जिना भी नहीं करते। तीन बड़े बातों का तज़किरा किया, शिर्क से बचते हैं, कत्ल से बचते हैं, जिना से बचते हैं। और कहा जो आदमी ये काम करता है, ये तीनों काम करता है, वो जो आदमी जहन्नम में जाएगा और जहन्नम में जलील और रुस्वा बनकर हमेशा रहेगा, और उसका उसका अजाब कई गुना बढ़ाकर उसे गुना सजा दी जाएगी। लेकिन इल्ला मन ताब व आमन व अमल صالحا, अल्लाह के अल्लाह ने फरमाया कि लेकिन जो आदमी तौबा करे, ईमान लाए और अगली जिंदगी दुरुस्त कर ले, ईमान लाए, अमल साले करे और अगली जिंदगी ठीक कर ले, बिगड़ी चाल को दुरुस्त कर ले, गुनाह को नेकी की तरफ ले आए। और बाज़ ने कहा कि नहीं, सिर्फ तौबा ही कर ले, तो अल्लाह ने फरमाया फ़उलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, तो ऐसे लोगों की बुराइयों को अल्लाह ताला नेकियों से बदल देता है। सुभान अल्लाह। भाइयों, आज असल में हम और आपको ये दोनों सबक याद रखने चाहिए कि मेरी और आपकी बुराइयां क्या मुझको और आपको जन्नत की तरफ भी ले जा सकती हैं? हां, ले जा सकती हैं, अगर हम और आप वाकई मानों में नदामत, शर्मिंदगी, एहसास जुर्म, अल्लाह के सामने आजीजी, अल्लाह के सामने शर्मिंदगी, अल्लाह के सामने इस्तिग़फ़ार, तौबा, अल्लाह ताला के सामने गिड़गिड़ाने रोने का अपना एक मामूल बनाए, हमारे और आपके गुनाह भी हम और आपको जन्नत की तरफ लेकर जा सकते हैं। यह सबक हम और आपको याद रखना चाहिए। भाइयों, मैं एक बात आपके सामने बताना चाहता हूं कि असल में नेकी और बुराइयों के सिलसिले में हम और आपको बहुत कुछ सीखने की जरूरत है। यह भी इस्लाम का सिखाया हुआ तरीका है। अल्लाह ने फरमाया والذين اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذكروا الله, ये वो लोग हैं मोमिनों की कई सिफात का तज़किरा करते हुए कहा कि इनसे जब कोई बुराई सरजद होती है, बुरा काम करते हैं, ذكروا الله, अल्लाह को याद करते हैं, فاستغفروا لذنوبهم, अपने गुनाहों की मग़फ़िरत तलब करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने आगे फरमाया ऐसे ही लोगों के लिए इन्हीं का बदला है कि अल्लाह उनको मग़फ़िरत भी देता है और ऐसी जन्नतों में दाखिल फरमाता है जिन जन्नतों के नीचे नहरें बहा करती हैं। मेरे भाइयों, आज जो बात मैंने आपके सामने रखनी चाहिए वो बुनियादी तौर पर यही पैगाम है कि नेकी और बुराई के सिलसिले में ये ज़ाबिता भी याद रखो कि बसा औकात नेकी करके बाज़ लोग खसारा उठाने वाले हो सकते हैं, और ऐसा भी हो सकता है कि जिनसे गुनाह सरसद हो गए, इनमें से बात समझदार ऐसे भी हो सकते हैं कि अपने इस हुए गुनाह को अल्लाह ताला के पास जन्नत का रास्ता बना ले सकते हैं। सुभान अल्लाह। सलफ सालिहीन में से बाज ने बड़ा प्यारा जुमला इसी हकीकत को बयान करते हुए कहा है, कहते हैं कि रुब मासीयतिन तूरिसु ज़ुल्लन वफ्तिकारा खैर मिन ताअतिन तूरिसु इज़्ज़न वस्तिकबारा। कहते हैं बाज गुनाह जिसके बाद आदमी के अंदर अल्लाह की तरफ मोहताज होने का एहसास पैदा हो, अल्लाह के सामने आजिज हो जाने का जज्बा पैदा हो, ये बंदे के हक में उस नेकी से बेहतर होते हैं जिस नेकी के बाद बंदे के नफ्स में गुरूर पैदा हो जाए। मेरे भाइयों, आज जो पैगाम मैं आपको देना चाहता हूं दो लफ्जों में बस इतना सा पैगाम है कि नेकी के बाद आजिजी और गुनाह के बाद शर्मिंदगी, ये दोनों जन्नत का रास्ता बन सकते हैं।
मेरे और आपकी जिंदगी में अगर नेकी के बाद गुरूर हो, यह नेकी अल्लाह ना करे, अल्लाह चाहे तो इसे जहन्नम में दाखिले का सबब बना दे सकता, इसलिए कि गुरूर और तकब्बुर जहन्नम में ले जाने के अहम असबाब में से, गुनाहे कबीरा में से। और अगर यह तकब्बुर उस नेकी पर हो जिस नेकी में असल अल्लाह की तौफीक है, हमने तो कुछ किया है लेकिन असल अल्लाह की तौफीक है, उस नेकी पर अगर तकब्बुर हो तो फिर आदमी बर्बाद हो सकता है। और अगर गुनाह हो गए हैं उस पर सच्ची तौबा हो, इकरार हो, अल्लाह के सामने मुआफी हो, तो यही मेरी और आपकी जन्नत का रास्ता बन सकती है। तो आज के इस खुतबे जुमा में जो दूसरी अहम बात मुझे आपके सामने रखनी थी वो ये कि भाइयों, ये सबक याद रखो कि बसा औकात बाज़ नेकियां जहन्नम की तरफ भी ले जा सकती हैं और बसा औकात बाज़ बुराइयां जन्नत की तरफ ले जाने का सबब भी बन सकती हैं। अब ये आपकी समझ, आपकी अपनी समझबूझ और आपकी अपनी समझदारी पर मौकूफ है कि आप अपनी नेकी की हिफाजत कैसे करते हैं और अपने गुनाह जो हो चुके हैं उनको कैसे अल्लाह ताला से नजदीकी बढ़ाने का सबब बना सकते हैं। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आपको इन सब बातों को समझकर अपनी जिंदगी में इन पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला नेकियों की समझ दे, नेकियों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, नेकियों की हिफाजत की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला बुराइयों की पहचान दे, बुराइयों से बचने की तौफीक अता फरमाए और बुराइयों से अल्लाह तबारक व तआला हर हाल में उनके नुकसान से हमें महफूज रखे। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।